एवरीवन, कैसे हो आप सब। सो आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होगे, अल्हम्दुलिल्लाह। सो वेलकम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हो बुशरा डायरीज एंड मेरा नाम है बुशरा एंड मैं दिल्ली की रहने वाली हूँ। सो बेसिकली आप सब जानते हो कि बोर्ड की एग्ज़ाम कितने करीब है, लिटरली कुछ दिन रह गए बस। एंड मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं करूँ क्या, मैं लिखूँ या याद करूँ, या मुझे नींद नहीं आती, मैं खाना नहीं खाती ढंग से इस चीज़ की वजह से। सो मैं ट्राई कर रही हूँ, मैं अपना बेस्ट देने का ट्राई कर रही हूँ। मैं ट्राई कर रही हूँ कि मुझे मेरे सिलेबस कंप्लीट तो हो गया है। यू नो, फर्स्ट पेपर हिंदी का है। हिंदी इजी सब्जेक्ट है बट लेंदी होता है और याद करने वाली चीज़ें इसमें ज़्यादा होती हैं। सो आई विल ट्राई टू गिव माई बेस्ट। एंड जैसे कि आप टाइटल देख के समझ गए होंगे कि आज की वीडियो किस चीज़ के बारे में होने वाली है। सो या आज की वीडियो होने वाली है लेट नाइट स्टडी के बारे में। एंड यस, इफ़ यू फील मोर फोकस्ड एट नाइट just like me, then congratulations because this summer is just for you. No distraction, no stress, सिर्फ आप और आपका गोल्स।